गाइस, क्या आप लोगों को पता है कि एक बोइंग 747 विमान एक सेकंड में कितना ईंधन खर्च कर देता होगा। हाँ गाइस, मैं आप लोगों को बता दूं, बोइंग 747 जैसे बड़े विमान एक सेकंड में 4 से 5 लीटर ईंधन का उपयोग कर लेते हैं। हाँ गाइस, मैं आप लोगों को बता दूं, यह एक मिनट में 240 लीटर से भी अधिक, हम एक घंटे में 14,400 लीटर से भी अधिक ईंधन का उपयोग कर लेते हैं। हाँ गाइस, इन विमानों की ईंधन कैपेसिटी बहुत ही ज़्यादा लाखों में होती है, इसलिए इन्हें इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि दूरी कितनी है, हम कितने घंटे का सफ़र है। ये कई हज़ारों किलोमीटर का सफ़र भी अपनी एक ही उड़ान में भर सकते हैं। तो गाइस, इफेक्ट जानने के बाद आप लोगों को कैसा लगा चैट सेक्शन में लिखते जाइएगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लीजिएगा।